मेरे पास कुछ है। ये देखो MP5 सबमशीन गन। और ये देखो ये है साइलेंसर। और ये बास्केट देखो, इसके अंदर ये रख दूंगा। फिर ये देखो और एक गन देखो। वाओ, बहुत ही खूबसूरत गन है ये भी मैं ले लूंगा। और इधर देखो, ये शॉटगन। ये खुलता भी है। चलो हो गया। उसके बाद कहाँ है? इधर एक है, ये देखो। इसका नाम क्या है? नाम बोलो। Scar assault rifle. वो ये है स्कार असॉल्ट राइफल। वाओ। और उसके बाद पीछे देखो, पीछे इसका नाम क्या है? ये भी Scar assault rifle है। और ये देखो, इधर तो शील्ड है। ये देखो, ये कैप्टन अमेरिका शील्ड। दिस इज कैप्टन अमेरिका शील्ड। वो और उसके बाद दोस्तों ये देखो, ये स्नाइपर है। ये देखो, ये है स्नाइपर। ये भी रख देता हूँ। उसके बाद ये देखो और एक राइफल, स्नाइपर राइफल है ये। यस। ये देखो और एक स्कार है। यस, बहुत सारे खिलौने इधर है। और चलो इधर। ये देखो, ये है बो। बहुत बड़ा एक बो है। और एरो किधर है? मेरे पीछे देखो, ये देखो, इधर आयरन मैन है। वो इधर आओ, ये देखो MP7 मिलिट्री सबमशीन गन। यस, इसको भी मैं ले लेता हूँ। ये देखो, पेड़ के बीच में देखो, ये देखो, ये वो ये तो बहुत बड़ा। इसको मैं रख देता हूँ बास्केट में। फिर ये देखो प्रियांसी गन। वो इसका साउंड बहुत कड़क है। और कुछ है इधर? नहीं। उधर देखो, उधर ये तो बहुत बड़ा गन है। इसका नाम क्या है? नाम बोलो। स्नाइपर है। स्नाइपर। दिस इज स्नाइपर। वो फिर इधर देखो, ये क्या है भाई? ये क्या है? M4A1 assault rifle. M4A1 assault rifle. This is M4A1 assault rifle. ये देखो, मेरा बस फुल हो गया। फिर इधर है, ये क्या है? वाह। और इधर देखो, इधर है एक रियलिस्टिक AK-47। देखो, ये है रियलिस्टिक AK-47। ये भी मैं इधर रख देता हूँ। गिर गया। अब मैं इधर से निकल जाता हूँ। चलो।